हमारा मसला ये कि हम अपने आप को पूरा का पूरा मुनफरद रखते हैं इस निज़ाम तख्लीफ़ में और वो ये है कि हम बातनी वजूद हैं इसका मतलब समझ गए ना कि इंसान एक बातनी वजूद है और ये बातिन वजूद अपना एक दाखिली निज़ाम और और दाखिली कॉन्टेक्स जो तो रखता है ये अब दूसरा मरहल है पहली बात ये कि हम दा हम बातिन दाखिली नहीं कह रहा बातनी वजूद हैं तो इस लिहाज से हमने जैसे अपना पूरा इम्तियाज इस्टेब्लिश कर लिया अपने लिए तो अब बातनी वजूद का क्या मतलब है जब हम ये कहते हैं कि फुला वजूद तो ये किसी सिचुएशन को या किसी कैरेक्टर को वजूद से मंसूब करना हो कि ये मौजूद है तो ये मुमकिन नहीं है कि वो किसी कॉन्टेक्स्ट में ना हो यानी कि वजूद हमेशा एक से आंकों सबाक में होता है अदम से आंकू सबाक से आज़ाद होता है ये बात आसान है या नहीं मतलब अदम पे कोई हद कोई क़ैद वहाँ यूनिवर्सल और पर्टिकुलर की तमीज़ नहीं है क्योंकि नहीं हमेशा लामहदूद है जो नहीं है वो हर कहीं है और जो है वो कहीं कहीं है वो कहीं में है वाजह है ना तो अब इसमें चलो अभी इसका इसको इसकी तफहीम फ़िलहाल मतलूब नहीं है कि इन बातों का मतलब क्या है ताकि पूरी बात एक मरत कह दें कि इंसान एक बातिनी वजूद है और इसका कॉन्टेक्स भी बातनी पहले है खारजी और तारीख़ी बाद में इस वजूद का तारीखी किरदार भी बातनी कॉन्टेक्स में समझना ज़रूरी है और इसका इसका बातनी वजूद होना खारिजी वजूद होने के शवाहद दलाइल से मुख्तलिफ़ शवाद व दलाइल रखता है इसका बातनी वजूद होना चीज़ों के ज़ाहरी वजूद के निज़ाम ही से बिल्कुल मुख्तलिफ है एक होता है होने का निज़ाम मैं हूँ मतलब ये चीज़ है तो अब ये है अब ये दूसरा कदम होता है कि यह चीज़ किसी के जहन में भी है मालूम भी है वाजह है ना तो मेज़ अगर मालूम होगी तो ये अपने खारजी से आक सबाक के लिहाज से मालूम होगी ये चौकोर है तो गोल कभी नहीं होगी तो इसको कहते हैं कि कॉन्टेक्स्ट में रख कर चीज़ों को देखना तो मौजूदात का सारा कॉन्टेक्स्ट, यानी फिजिक्स की रेंज में आने वाले निज़ाम वजूद का सारा कॉन्टेक्स्ट मैकेनिकल है स्ट्रक्चरल है और खारजी है और जबर का हिस्सा है इंसान बातिनी वजूद है तो अब जैसे ही मैंने कहा इंसान एक बातिनी वजूद है तो इसका मतलब है कि दूसरे के खारजी वजूद अपोजिशन में कहा है कि खारिजी वजूद के होने के अहवाल और उसे जानने के नतज वो बिल्कुल मुख्तलफ हैं इंसान के होने के अहवाल और इसको जानने के नतज से यानी मेज को जानना और आदमी को जानना ये इसमें सिर्फ जानने का लफ्ज़ मुश्तरक है जैसे मेज़ का वजूद और इंसान का वजूद इसमें सिर्फ वजूद का लफ्ज़ मुश्तरक है जैसे ही हम इन्हें डिफ़ाइन करेंगे तो ये वजूद का मुश्तरक लफ्ज़ जो है वो कोई भी वहम नहीं पैदा करेगा अगर हम इसे डिफ़ाइन कर लें तो वजूद का मुश्तर मुश्तरवान मेरे और मेज़ के दरमियान एक होने का कोई वाहिमा और धोखा नहीं पैदा होने देगा तो डिफाइन क्या किया कि मेज़ खारजी वजूद है मैं बातिन वजूद अब ये बिल्कुल ये जैसे बिल्कुल बाइनरी बन गई है जो कभी एक दूसरे से वो नहीं एक दूसरे से खलतम नहीं हो सकते तो अब गौर कीजिए कि मेज़ के होने के लिए उसे दे मेज़ को जानने के लिए उसे देखना ज़रूरी है छूना ज़रूरी है और इसका नाम भी जानना मुफीद है यानि जो कुछ है वो बाहर बाहर है यानी मेज़ के जानने के अमल में मैं मेज़ के वजूद में तरमीम नहीं कर सकता मैं अपने को जानने के अमल में अपने आप में तरमीम और इजाफे कर सकता हूँ ये वाजह है ना तो यही मेज़ अगर अपना शुरू रखती तो ये इस हालत में ना होती ठीक है ना तो अब सूरत यह है कि इंसान बातनी वजूद है इसका कॉन्टेक्स्ट यानी इसको जानने और इसको मानने का एक माहौल और शर्तें हैं वो भी बातनी है और वो बातनी शर्तें इस तरह की एम्परिकल या इस तरह की साइंटिफिक हैसियत वाली नहीं हैं जिन जिन जिनकी बुनियाद पे हम दुनिया को समझते हैं तो दुनिया को समझने वाले ओलूम दुनिया को का इल्म फिक्स करने वाले यानी कि दुनिया का इल्म सही है या गलत है ये तयन करने वाले तमाम मनतें वो इंसान पर एप्लीकेबल नहीं हैं यानी इंसान कौन जो बातनी वजूद है अब बातनी वजूद का हम अपने तजिया करें कि बातनी वजूद होने का मतलब क्या है तो एक मतलब ये हुआ कि दो इंसान एक नहीं है और एक सादा सा मतलब बिल्कुल वो दो इंसान अपनी ट्रांसेंडेंस में एक हैं अपनी परसेप्शन में एक हैं लेकिन अपने होने की कैफियत में एक नहीं है अपने इल्म में एक हैं अपने एहसास में मुख्तल हैं इस बात को समझो ये हमारे अंदर सारी गिरावटें दूर कर देगी सिर्फ इतनी सी बात कि मैं एक बातनी वजूद हूँ ये आपसे बताऊँगा तो आप फ़ौर इसको समझ लेंगे क्योंकि आप भी इसी मौक़ पे हैं कि मैं एक बातनी वजूद हूँ तो इंसान का अपने बारे में मुतफ़ा इजतमाही होता है हम आहंगी के साथ होता है वाज न कि अब मुझे ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि मैं बातनी वजूद हूँ और तुम भी बातनी वजूद हो लेकिन इस हैसियत में भी हम मुख्तलफ हैं नहीं बातनी वजूद एक अम्ब्रेला टर्म है हर आदमी इसमें आता है और इसकी जो तारीफ है वो हर आदमी मतलब अगर नहीं जानता तो बताए जाने पर उसका इदराक अपने अंदर पहले से मौजूद पाएगा ठीक है ना ये यूनिवर्सलिटी है इंसान बातनी वजूद है अब बातनी वजूद डेफिनेशन में वाहिद है लेकिन वो उसकी इल्मी हैसियत वाहिद है लेकिन उसकी अहवाली है सीत है मैं हूँ कहना दोनों के लिए ठीक है हमें किसी दलील की ज़रूरत नहीं है लेकिन ये कि मेरा होना क्या है ये मैं और आप मुख्तलिफ हैं ठीक है ना यानी हम मालूम होने में एक हैं मौजूद होने में मुख्तलिफ हैं हम बातिन वजूद फंक्शन की फंक्शनिंग में मुख्तलफ हैं बातिन वजूद की डेफिनेशन पर मुतफ़ हैं और अपने आप को उसी डेफिनेशन का हिस्सा समझते हैं अपने इन तमाम इख्लाफा के होते हुए ये बात समझनी चाहिए और ये बहुत ज़रूरी है बातनी वजूद कि जैसे अब अब जैसे हम ये दायाना या नासेहाना बात कर रहे हैं अब ये इल्मी बात भी है लेकिन ना इल्मी तौर ना मुकम्मल है लेकिन जो मकसद है उस मकसद को हासिल करने में शायद काफ़ी है कि मैं बातिनी वजूद हूँ मेरा एक जहन है यानी मेरे दो पोल्स हैं इस बातिनी वजूद के दो पोल्स हैं वो है दिल और दमाग़ तो दमाग़ मेरा आज़ादी को पसंद करता है या उसे करना चाहिए अब ये मेरे बातनी वजूद होने के तकाजे और शनाख़्तें हैं या ज़रूरतें हैं कि मेरे पास दो ऑर्डर्स हैं ऑर्डर्स ऑफ़ बीइंग एंड नोइंग तो दमाग़ है और दिल है तो दमाग़ आज़ादी पसंद करता है तलब करता है और इसे आज़ाद होना चाहिए यानी अब यह मेरी डेफिनेशन का तकाजा है दूसरा मेरा दिल है इसे पाबंद होना अच्छा लगता है इसे पाबंद रहना चाहिए मैं दिल को पाबंद और जहन को आज़ाद रखने वाले इरादे का मालिक हो ये पूरी बात होगा और मैं ही हूँ जो दिल की पाबंदी यानी दिल की पैसिविटी और जहन की एक्टिविटी को हम आहंग रख सकता हूँ इन्हें मुतजाद नहीं रहने देता इन्हें एक दूसरे से मतलब हालत तस्ादम में नहीं रहने देता मेरे अंदर ये दो आज़ादी और पाबंदी ये सबसे बड़ा तजाद है इंसानों के तजर्बे में आया हुए आए हुए जो सबसे बड़े तजादात हैं उनमें एक तजाद है आज़ादी और पाबंदी का मतलब ये दोनों मिल मिल सकते ही नहीं हैं ये दो ऐसे पानी हैं जो एक दूसरे से मिल ही नहीं सकते तो मैं क्योंकि बातें नहीं वजूद हूँ तो तज़ात की खारजी बंदिशों और ख़ारजी कवानीन से भी आज़ाद और पाक हूँ तो मेरे अंदर जो तज़ात हैं वो एक बड़ी वहदत की जो है वो जैसे एक बड़ी वहदत से शादिर हुए हैं एक बड़ी वहदत की मैनिफेस्टेशंस हैं मेरा जहन भी और मेरा दिल भी बजाहिर ये सुकून तलब है वो चलते रहना चाहता है ये बैठा रहना चाहता है वो चलता रहना चाहता है ये वो आज़ाद रहना चाहता है ये कहता है या मुझे तो किसी जगह पाबंद करवा दो ठीक है ना ये आज़ादी आज़ादी को अपने लिए मरस समझता है दिल और जहन पाबंदी को अपने लिए कैद समझता है तो ये दोनों अगर अपनी इन ओरिजिनल और मतलूबा फ़ंक्शनिंग और कैफियतों के साथ मेरे अंदर बहाल हैं एक दूसरे से लड़े बग़ैर बल्कि एक दूसरे के लिए मुफीद रहने की हालत में जहन आज़ाद और क़लब पाबंद अगर मेरे अंदर हरकत में है अपना एहसास दिलाता है और मुझसे अपनी इस तालमेल की बुनियाद पर फैसले करवाता है ज़िंदगी के छोटे और बड़े सब फैसले इस इंटरेक्शन की बुनियाद पर अगर मुझसे हो रहे हैं तो मैंने बातनी वजूद होना अपना पहचान कर उसे अमल में लाना शुरू कर दिया है मेरी राय में ये बात जैसे पूरी है जहन को मालूम चाहिए जहन का मकसूद है मालूम वो चीज़ों क्योंकि मालूम वदत के उसूल पे नहीं होता मालूम के रंग में होता है ना कि वो हर चीज़ को मालूम बनाकर उसका इनकार करने की ख़्वाहिश रखता है जहन आज़ाद है अपने हर मालूम से जहन मुतहरक है हर मालूम की तरफ यानी नोएबल की तरफ और फिर उस तक पहुँच कर उससे आज़ाद होता चाहता है यानी ये ये तलब भी आज़ादी से करना चाहता है और फिर तलब पूरी होने पर भी आज़ाद रहना चाहता है इसकी हरकत इसके लिए कोई मंजिल नहीं है या अपनी हरकत के लिए किसी मंजिल को कबूल नहीं करता ये तो आम बात है ना जहन के सिलसिले में दिल इसके बिल्कुल बरक्स है मुझे एक जगह चाहिए मुझे महबूब चाहिए मुझे मतलूब चाहिए मैं मंजिल पे रहना चाहता हूँ रास्ते से मुझे दिलचस्पी नहीं है वाजे है ना ये होती है पाबंदी फिर ये कि मैं अपने बाहर नहीं देखना चाहता महबूब जो भी है वो मेरे अंदर है तो दिल अपनी इनर प्रेजेंस में रहना चाहता है क्योंकि दिल की तलब वो महबूब है जो उसी में पोशीदा है तो ये इधर उधर आंखें नहीं डालता दिल यानी ये ख़्वाहिशात का क़ैदी नहीं है ये आँखों का मुक्तदी और मुकलद नहीं है वाज़ा नहीं बन तो अब जहन इसके बरक्स है जहन आँखों के पीछे रहता है और आँखों से ताल्लुक़ को कोहसास से के साथ ताल्लुक़ को जैसे उस एक मोहताज की तरह अपने ऊपर जो है वो हावी रखता है तो अब आप यहाँ तक पहुँच के अब हम जैसे अपने आप को रिपेयर या रिन्यू करना चाहें या ख़ुद अपना जायज़ा लेना चाहें कि ये सब बातें जो हैं ये बहुत फितरी हैं और इनका जैसे मेरे अंदर रखा हुआ है ये कोई मैंने कोई नई बात थोड़ी आपको समझाई है वो लफ्स कुछ हो सकते हैं, नए हो लेकिन ये कि सुनते ही जैसे वो चीज़ जाग जाती है तो उस चीज़ के जागने का इंद इस तरह की बातों से भी उस चीज के जागने का तजर्बा होता है या नहीं अगर कोई इनर अवेकनिंग सी महसूस होती है हवास में आती है तो फिर ठीक है मैं जैसा तैसा नहीं वजूद हूँ लेकिन अगर ये भी नहीं आती ये कह के कि ये मेरी बात मुश्किल है ये मेरी समझ में नहीं आ रही ये पता नहीं कहाँ का फ़लसफा है तो ये सब पर्दे जो खड़ बहाने खड़े करने के नतीजे में मैं गोया उस जागने के तजुर्बे से ख़ुद को महरूम रखूँगा दिल बेदार होता है जहन को बाईपास करके आने वाली आवाज से खैर वो अब हमें ये देखना चाहिए और इस वक्त आप जानते हैं कि हम सबकी शदीद तरीन जरूरत ये है कि हम अपना होना जेनली एक्सपीरियंस कर करें और इस तजर्बे को जारी रखें यानी यह तजर्बा वक्ती ना हो जैसे आँखों से पूछें तो कहेगी कि मैं देखने के तजर्बे में रहती हूँ तो इसी तरह आदमी है वो अपने होने की एक बुनियादी कैफियत में रहना चाहिए और वो बुनियादी कैफियत यह है कि जहन की आज़ादी किस लिए और कल्ब पाबंद है तो किसका एक आसान सा सवाल है जहन आज़ादी से बिल्कुल मोहब्बत करता है जहन पाबंदी को कबूल नहीं करता चाहे वो किसी भी नवान से हो अब उसमें देखना है भाई जहन आज़ाद है मेरा अल्लाह शुक्र है कि जहन में आज़ादी पसंदी चलो है ख़ारजी दबाव की वजह से शायद उसका इस्तेमाल कम हो लेकिन ये कि इतना तो मैं जानता हूँ ना कि मेरा जहन आज़ादी चाहता है अब ये देख लें कि ये किससे आज़ादी चाहता है और कल्ब पाबंद होना चाहता है अब यह कोई मेरी मर्जी से नहीं है ये सिस्टम है मेरी मर्जी इसमें नहीं है कि कलब को पाबंद करूं और उसको आज़ाद करूं मुझे इसी में रहते हुए अपने जहन और अपने दिल को अपनी इंसानियत और अपने आइडियल्स की तकमील का जरिया बनाना है तो अब ये सोचें कि जहन आज़ादी चाहता है मेरा दिमाग तो चाहता है वाकई और हर एक का चाहता है जो भी गौर कर ले तो ये आज़ादी किससे चाहता है क्योंकि आज़ादी के लिए दूसरा होना ज़रूरी है पाबंदी के लिए भी दूसरा होना ज़रूरी है ना तो वो दूसरा कौन है जिससे ये आज़ादी चाहता है और कल किसका पाबंद होना चाहता है बखुदा अगर इन दो सवाल को हम सच्चाई से और अपने अपने साथ खैर खाही के जज्बे से बातिन में गूंजने देना थोड़ी देर तो काया पलट हो सकती है मतलब इसकी गूंज इतनी ज़्यादा गहराइयों तक रसाई रखती है कि जहाँ हम खुद से नहीं पहुँच सकते वहाँ भी हमारा होना जो है हमें महसूस होने लगेगा यह करके देखो यानी कल्ब पैशन कल्ब का सबसे बड़ा वो वो क्या है कल्ब की कल्ब की सबसे बड़ी सलाहियत क्या है यह हाल उसको अगर उनवान दें तो वो है पैशन और जहन की सबसे बड़ी सलाहियत क्या है उसको दें तो वो ताकुल है वाजे नहीं बात तो ताकुल में ऑब्जेक्ट जो है वो कमतर रह जाता है ताक़ुल मैं किसी चीज़ को समझने की कोशिश एहसान मंदी से ज़्यादा मोहसिन बनने के लिए करता हूँ उस चीज़ पर उस चीज़ पर अपना नाम लिखवाना चाहता हूँ और अपनी एक इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी बनाना चाहता हूँ तो दिल ये नहीं चाहता दिल चाहता है कि मैं अपने आप से भी जैसे फरामोश रहूं अब ये जरा सा गौर कीजिए तो इसका जवाब किसी को ना बताएं लेकिन खुद तो सुने ना कि किससे आज़ाद और किसका पाबंद था और फिर देखें कि थोरी में चलो सही जवाब आ जाए क्योंकि हम लोग भी बड़े पेचीदा लोग हैं ना तो हमें मालूम है कि इसका जो सही जवाब क्या होता है या इज़्ज़त बढ़ाने वाला जवाब क्या होता है या शर्मिंदगी से बचाने वाला जवाब क्या है तो हर आदमी फ़ौर कहेगा आज़ादी देगा से वल्लाह से पाबंदी अल्लाह की तो अब ये तो बना बनाया रटा हुआ जवाब है तो ये नहीं ये काफ़ी नहीं है फिर काफ़ी क्यों नहीं है इसका भी आसान वो है कि क्या ज़िंदगी इसके मुताबिक गुजर रही है क्या मेरी पसंद नापसंद यानी कि जबिलत की सतह पर इसके ताबे है तो अब पता चलेगा कि फिर ये रटा हुआ जवाब है ना जब जवाबात तो फज़ा में हर तरफ़ फिर रहे हैं सवालत पे कोई तवज्जो नहीं दे रहा जवाब सवाल को लिव करने से हासिल होता है तो हम जवाब के खजानची हैं और सवालात से हम भागते हैं या सवालात का रुख बाहर की तरफ रखते हैं अपनी तरफ नहीं पाने देते हर वो सवाल जुल्म है अपने आप पर भी जिसका हदफ आदमी खुद ना हो आपने भी कहा कि मैं वो हूँ जो दिमाग को और दिल को आ, उसको यानी कि कंट्रोल करता है उसका जो इरादा इरादा ये फिर मैं क्या है अगर मैं दिमाग नहीं है और दिल भी नहीं है तो मैं इस बेसिस पे कंट्रोल कर पा नहीं वो इरादे के मैं हमेशा इरादी होता है इस इरादे का दिमाग कहाँ है नहीं, नहीं इरादा नहीं इरादा वो होता है जो जो डाटा प्रोड्यूसर नहीं है डाटा मैनेजर है इरादा विल विल किसे कहते हैं विल टू बी होती है विल टू नो बेमाना लफ्स है आप समझे इसी से अंदाजा ले कि इरादे का इस सतह पे माना क्या होता इरादा सिर्फ क़वत है सिर्फ़ कुवत है जिस पर मुझे तसरुप दिया गया है मुझे न जहन पे तसरुप दिया गया है न दिल पर मतलब ऐसा अगर इरादा बीच में से निकल जाए तो ये इरादा है जो मुझे मेरी आइडियल डेफिनेशन से ताल्लुक़ में भी जैसे यकसू रखता है उसके लायक रखता है ये जो मैंने कहा ना जहन आज़ादी और वो दिल पाबंदी इस पर मीर का एक शेर है और वाकई लगता है कि यही है जो कहा है कि दमाग आईना है ना तो शुरूर आईना है और दमाग़ आईना है और ये आईना जो है ना वो रुख बदलता रहता है यानी कि ये अपने किसी अक्ष का कैदी नहीं बनना चाहता वो जो मैंने कहा मालूम कब कहती तो अब आप देखिए कि अपनी तो जहां आंख लगी फिर वहीं देखो अपनी तो जहां आंख लगी फिर वहीं देखो आईने को लपका है परेशान नजरी का आईने को ये हवस है कि सिर्फ ये नहीं ये ये भी ये भी वो भी वो भी और दिल कहता है बस ये ही यकसू और इसकी यकसुई का हदफ भी इसके बाहर नहीं है तो अब आप सोचने की कैसी यकसुई होगी जिसका हदफ बाहर नहीं है तो खैर ये तो आगे तो बातें जैसे तो किससे कहानियों की तरह हो जाती है ये ठोस सवाल को अपने से कीजिए ये ठोस सवाल है कि दिल किसका पाबंद किस से आजाद यानी चाहता है और इसका मेरे यहाँ इस्तेमाल क्या है मैंने इन ताकतों को दिल और कल्ब की इन फितरतों को कैसे इस्तेमाल में रखा हुआ है और ये नहीं हो सकता कि ये इस्तेमाल में ना हो क्योंकि ज़ाहिर है ये मेरी फितरत का हिस्सा है ना तो इस्तेमाल में है तो किस इस्तेमाल में है तो अगर वाकई मेरा तो दिल चाहता है कि जैसे कोई आदमी एतिकाफ में बैठता है ना या बहुत तन्हाई में घंटा दो घंटा निकालिए बिल्कुल तन्हाई अंधेरा और उसमें ये दो सवालत अपने से करें कि जब आपको अपना हाथ नजर ना आ रहा हो यानी आप जितना अपने से गायब हो सकते हैं उतना गायब होकर ये पूछें तो मुझे यक़ीन है कि मतलब जिसने भी इसका सामना सच्चाई से कर लिया और इसके इस सवाल की गूंज को इस सवाल का गला नहीं घूटा यानी इसकी गूंज को बढ़ने दिया तो वो जब कमरा खोल के बाहर निकलेगा तो वो बिल्कुल नया आदमी होगा दो घंटे में क्या जाता है दो घंटा करके देख लो और ना हो सके तो फिर हमसे पूछना तो फिर हमको दूसरी तरकीब लेकिन इसमें सब का हो जाएगा अब इतने आसान तदबीरें हैं इसको छोड़ छोड़ के वो हर आदमी चाहता है कि ये जो बड़े मकसद हैं ना इनको रसाई के काबिल ना रखा जाए इतनी बड़ी बड़ी तरकीबें बताई कि लोग बट ठीक है तरकीबें मालूम हो गई हमारे यहाँ मजहबी तरबियत में ये कमज़ोरी है कि वो इतना ज़्यादा वो आइडियलाइज करते हैं या उसको इतना बियॉन्ड ह्यूमन कर देते हैं फजाइल वग़ैरह को कि वो आदमी का जब मालूम होगा अब ये तो बड़ों का काम है कि वो मती बने वो मुखलिस बने हम कहाँ से ऐसे मुतकी बन सकते हैं तो गिल्ट बस खत्म होती है बाकी कुछ हासिल नहीं होता ये पूछो अपने आप से। अब ये इसमें कोई ओजर नहीं है हर आदमी जानता है क्या पूछ रहा हूँ तो उसमें जो जवाब आए बस उसको गैरतमंदी से इख्तियार करो आदमी अपने आप से बेवफाई कर रहा हो इससे ज्यादा गैरत का मसला क्या होगा तो हम अपने आप से बेवफाई कर रहे हैं ना